मौसम बदला नहीं कि सर्दी, खांसी, जुकाम, एलर्जी और फीवर होने लगता है। हम कुछ दवाइयां खा लेते हैं जिससे हमें तुरंत आराम तो मिल जाता है, पर अगले ही सीजन में ये कहानी फिर से रिपीट हो जाती है। आज मैं आपको जो ये पावरफुल रेमेडी बताने वाला हूँ, ये कोई फैंसी ट्रीटमेंट नहीं है। ये घर और किचन में अवेलेबल कुछ ऐसी सिंपल सी चीजें हैं जो परमानेंटली तुम्हारी ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती है। सबसे पहले समझते हैं कि ये वीडियो आखिर है किसके लिए। अगर आपको बार बार सर्दी खांसी हो जाती है, कफ बनता रहता है जो कि गले में जम जाता है, साइनस की प्रॉब्लम रहती है जिससे कि सर में हैवीनेस, प्रेशर और दर्द रहता है, सीजन चेंज होते ही एलर्जीज होने लगती हैं, सांस की तकलीफ रहती है या फिर क्रोनिक कोल्ड रहता है, अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है तो आज की ये आयुर्वेदिक रेमेडीज तुम्हारी लाइफ चेंज कर सकती है। आज की वीडियो में हम क्या कवर करने वाले हैं? सबसे पहले आयुर्वेद का ट्रिपल एक्शन थेरेपी, लाइफस्टाइल चेंजेस, फूड हैबिट्स, वमन क्रिया और प्राणायाम। तो नोटबुक रेडी कर लीजिए क्योंकि हो सकता है आपको नोट्स बनाने पड़े। जब भी कोल्ड की शुरुआत होती है, मतलब खांसी या जुकाम हो जाता है, सबसे पहली गलती जो हम सभी करते हैं तुरंत मेडिसिन खाने की। ये बिल्कुल नहीं करना है। आखिर क्यों? क्योंकि जो कफ बॉडी के अंदर से बाहर निकलना चाहता है, मेडिसिन से तुम उसे अंदर ही दबा रहे हो, और जब ये म्यूकस अंदर साइनस के भर जाता है तो ये जमा हुआ म्यूकस इन्फेक्शन बढ़ाता है। तो करना क्या है? म्यूकस को निकालने में हेल्प करना है। पर कैसे? आयुर्वेद के ट्रिपल एक्शन थेरेपी के साथ, जिसे हम कहते हैं स्नेहन, स्वेदन और नस्य। जिसका पहला स्टेप है स्नेहन, जिसका मतलब होता है ऑयल मसाजिंग। अब इसके लिए आपको कौन सा ऑयल यूज करना है? मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि ये सर्दियों के लिए बेस्ट है। ये गर्म करता है जिससे कि आपका म्यूकस इजीली पिघल के बाहर निकल जाता है। इसके अलावा आप सेसमे ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे कैसे करना है? ऑयल को हल्का गर्म करके अपने फिंगर टिप्स पे ले लें और फिर जेंटल मसाज करें अपने फोरहेड पे, लेफ्ट टू राइट या सर्कुलर मोशंस के साथ, नाक के दोनों तरफ अप एंड डाउन मूवमेंट्स के साथ, चीक बोन्स के अराउंड लेटरल मूवमेंट्स के साथ, कान के बगल में अप एंड डाउन दोनों तरफ, और नेक पे डाउनवर्ड स्ट्रोक्स के साथ। 4 से 5 मिनट तक आपको ये मसाज करना है। ऑयल की गर्मी से साइनस के अंदर फंसा हुआ म्यूकस पिघल कर बाहर आ जाएगा। दूसरा स्टेप है स्वेदन, यानी कि स्टीम। मसाज के बाद आपको लेनी है स्टीम, पर यह स्टीम पानी की नहीं है, ये है ड्राई स्टीमिंग। इसके लिए हमें क्या करना है? 2 से 3 टेबल स्पून अजवाइन को एक कॉटन क्लॉथ में या हैंकी के अंदर रख के पोटली बना लेनी। छोटी सी पोटली बनाने के बाद पोटली को पैन के ऊपर गर्म करना है, और फिर इस गर्म पोटली से आपको ड्राई स्टीमिंग करनी है अपने फोरहेड पर, नाक के दोनों साइड, चीक बोन्स के आसपास, साइनस एरिया में। इसे हम अगले 5 से 10 मिनट तक करेंगे। अगेन हीट से म्यूकस लिक्विफाई हो जाएगा और इसे निकालने में आसानी हो जाएगी। तीसरा स्टेप है नस्या, यानी कि नेजल ड्रॉप्स। नाक में मेडिकेटेड ऑयल डालना है जिससे कि नेजल पैसेज ल्यूब्रिकेट हो जाता है और डायरेक्टली ब्रेन को नरिशमेंट मिलता है। इसके लिए कौन सा ऑयल लेना है? सेसमे ऑयल, मस्टर्ड ऑयल या फिर अनु तेल, जो कि एक क्लासिकल आयुर्वेदिक प्रिपरेशन। अगर आप इसे पहली बार कर रहे हैं तो ऑयल को अपनी छोटी उंगली से नेजल पैसेज में लगाकर भी छोड़ा जा सकता है। कुछ दिन प्रैक्टिस के बाद दोनों नॉस्ट्रिल में 2-2 ड्रॉप डालकर आप 1 से 2 मिनट तक ऐसे ही लेटेंगे, और उसके बाद आपको करनी है डीप ब्रीथिंग। इसे डेली 2 से 3 बार प्रैक्टिस किया जा सकता है, मॉर्निंग में खाली पेट, नाइट में सोने से पहले। ये 3 स्टेप एक साथ करो, कमाल के रिजल्ट्स मिलेंगे। अब बात करते हैं लाइफस्टाइल चेंजेस की। अगर तुम लेट उठते हो तो सर्दी खांसी कभी ठीक नहीं होगी। यस, यू हर्ड इट राइट। लेट मी एक्सप्लेन द साइंस बिहाइंड दिस। आयुर्वेद के अकॉर्डिंग दिन के 24 घंटे को अलग अलग दोषाज में डिवाइड किया गया है। जैसे 2 AM to 6 AM वात डोमिनेट करता है, 6 AM to 10 AM कफ डोमिनेट करता है, 10 AM से 2 PM पित्त, 2 PM to 6 PM वात, 6 PM to 10 PM कफ, और 10 PM से 2 PM पित्त। अब समझो इसे, अगर तुम 6 AM के बाद उठते हो तो तुम कफ टाइम में उठ रहे हो, जिसका रिजल्ट है बॉडी में म्यूकस प्रोडक्शन का बढ़ जाना, हैवीनेस फील होना, डाइजेशन का स्लो हो जाना और एनर्जी लो हो जाना। तो फिर कब उठना है? ब्रह्म मुहूर्त में, यानी कि सनराइज के लगभग 1.5 घंटे के पहले। पर सुबह उठते ही आपको ये कुछ गलतियां बिल्कुल नहीं करनी। ढेर सारा पानी नहीं पीना है, फ्रूट जूस नहीं पीने हैं, ग्रीन स्मूदीज प्रिपेयर करके नहीं पीनी है, और कार्बोनेटेड ड्रिंक्स तो बिल्कुल नहीं पीनी। इससे जठर अग्नि, यानी कि डाइजेस्टिव फायर, लो हो जाती है, बॉडी का हीट एलिमेंट वीक हो जाता है, जिससे कफ मल्टीप्लाई हो जाता है और आपका कफ एंड कोल्ड बढ़ सकता है। अब आते हैं आज की तीसरी रेमेडी, जो आपकी बहुत हेल्प करेगी। एक ऐसी मॉर्निंग ड्रिंक जो सर्दी खांसी को क्रश कर देगी। यस, दिस इज आयुर्वेदिक काढ़ा।
इसके सभी इंग्रेडिएंट्स आपको अपनी किचन में इजीली मिल जाएंगे। शुरुआत करते हैं 2 कप पानी के साथ में 8 से 10 तुलसी के पत्ते जो कि इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे, रेस्पिरेटरी हेल्थ को इंप्रूव करेंगे। 1 इंच अदरक का टुकड़ा, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है और जमे हुए म्यूकस को मेल्ट करके बाहर निकालने में मदद करता है। 3 से 4 लौंग जो कि एंटीबायोटिक है और थ्रोट इन्फेक्शन में आराम देता है। 3 से 4 काली मिर्च जो कि मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और कंजेशन में रिलीफ दिलाता है। एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का जो बॉडी में हीट और सर्कुलेशन को बढ़ाता है। 1 टीस्पून अजवाइन डाइजेशन और रेस्पिरेशन को इंप्रूव करने के लिए और 1 टीस्पून गुड़ स्वाद के लिए। इसे बनाना कैसे है? एक पैन में पानी को बॉईल करने के लिए रख दें और सभी इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर दें। धीमी फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक पकने दें। जब ये आधा रह जाए तो इसे छान लें और गुड़ ऐड कर लें। अब इसे गरम गरम ही पीना है। जैसा कि हमें पता है ब्रेकफास्ट एक इंपॉर्टेंट मील है, पर अगर आप ब्रेकफास्ट में फ्रूट्स खा रहे हैं तो ये आपके कफ और कोल्ड को बढ़ा सकता है। अब आप सोचेंगे फ्रूट्स तो हेल्दी होते हैं ना? हाँ, हेल्दी है, पर गलत टाइमिंग पर खाना हेल्दी नहीं है। फ्रूट्स कफ प्रकृति के होते हैं, यानी कि बॉडी में कोल्ड और म्यूकस को बढ़ाते हैं। और अगर ऑलरेडी कफ और कोल्ड हो रखा है तो कुछ फ्रूट्स तो आपको बिल्कुल नहीं खाने, जैसे बनाना, कस्टर्ड एप्पल, ऑरेंजेस या कोई भी सिट्रस फूड, वाटरमेलन या ग्रेप्स। तो अब फ्रूट्स खाने कब हैं? आफ्टरनून में 12 PM से 2 PM तक, जब पित्त डोमिनेट करता है। आयुर्वेदिक क्लॉक जो अभी आपने सीखी थी। और एक बोनस टिप, फ्रूट में ऐड करो रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर, रॉक सॉल्ट या फिर ब्लैक पेपर पाउडर। ये सब कफ रिड्यूसिंग स्पाइसेस हैं, फ्रूट्स के कफ नेचर को बैलेंस करने के लिए। कुछ क्रॉनिक कंडीशंस में जहां सर्दी जुकाम बार बार हो जाता है, यहां पर होम रेमेडीज काफ़ी नहीं होती, तो ये एक साइन है बॉडी में टॉक्सिन्स का डिपोजिशन होने का, जहां पंचकर्मा का सहारा लेना पड़ता है। कफ और कोल्ड के लिए वमन क्रिया करी जाती है। ये एक डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस है जो डीप रूटेड टॉक्सिन्स को बॉडी से बाहर निकालता है। अगर आप कोई भी होम रेमेडीज या मेडिसिन को लेते हो इसे करने के बाद, तो ये 10 टाइम्स ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है। और आज की आखिरी रेमेडी है प्राणायाम, द फाउंडेशन ऑफ रेस्पिरेटरी हेल्थ। प्राणायाम हमारे नेचुरल इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाने का सबसे अच्छा तरीका है। आज हम सीखेंगे 3 प्राणायाम। अनुलोम विलोम, इसको कैसे करना है? राइट हैंड से आपको बनानी है विष्णु मुद्रा, दोनों फिंगर्स को क्लोज करते हुए। राइट नॉस्ट्रल को राइट थंब से कवर कर लेंगे, लेफ्ट नॉस्ट्रल से इनहेल करना है, राइट से एक्सहेल, राइट से इनहेल करके लेफ्ट से वापस से एक्सहेल। दूसरा प्राणायाम है कपालभाति प्राणायाम, जो कि है एक्टिव एक्सहेलेशन विद योर नॉस्ट्रल। आपको बेली मूवमेंट करते हुए अपने नॉस्ट्रल के सहारे एक्टिव एक्सहेलेशंस करने। ध्यान रहे, हाई बीपी, हार्ट प्रॉब्लम, प्रेगनेंसी और पीरियड्स में कपालभाति को बिल्कुल भी अवॉइड करना है। तीसरा प्राणायाम है उज्जयी प्राणायाम, जिसमें आपको सांस तो नाक से लेना है, पर आपको ध्यान देना है अपने थ्रोट मसल्स पे। जब आप नाक से सांस भरेंगे तो आपको आपके सांस की आवाज कुछ विस्परिंग सी सुनाई देगी, कुछ ऐसे। इस तरीके से ये तीनों प्राणायाम का अभ्यास करना है। ये सभी प्राणायाम आप रोज 3 से 5 मिनट तक प्रैक्टिस कर सकते हैं। इनके बारे में डीपली जानने के लिए मैं इन सभी की इंडिविजुअल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूं। और इन सभी प्राणायाम को इन डेप्थ सीखने के लिए आप हमारी ऑनलाइन क्लास में भी रजिस्टर कर सकते हैं, जहां आप सीखेंगे इन सभी प्राणायाम को डेप्थ में एक टीचर के साथ। अब जो मौसम बीत गया उसका तो कुछ नहीं कर सकते, पर आने वाली सर्दियां या आने वाली एलर्जीज और कफ एंड कोल्ड के लिए आप इस वीडियो को सेव कर लीजिए और अपने चाहने वालों को शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि आप और वो सर्दी खांसी से बचे रहें। हरिओम।